अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करना सारे दोस्त ठीक हो। सुन आज तो एक बड़ी खूबसूरत वीडियो दिखने पे तुम देख सकते हो। सारे जानवरों की बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का नज़ारा है, माहौल है। तुम साइड से बकरियां देख सकते हो, बहुत ही कीमती और सोने सोने बकरियां मौजूद हैं। तो नाल नाल जो है ना, इन साइड देख सकते हो बड़े जानवर जिन्हें गई और मंझी भी उन साइड से शामिल हैं। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का खूबसूरत नज़ारा है। तुम देख सकते हो जो इंगा को और इन साइड से इन्होंने चारे का निज़ाम जरा किया गया था। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के खूबसूरत नज़ारे हैं। तो नाले ज़बरदस्त नवी वीडियो शेयर करने पे इतना इन्हें को घास शाह जरा सट्टे तक गए, कुछ इन्हें खा भी गए इन टाइम। बाकी इन्हें खूबसूरत नज़ारा तुम देख सकते हो। बहुत ही खूबसूरत माहौल के विच इतना इन्हें दी रिहाइश है। फार्मिंग का मुकम्मल सेटअप देख सकते हो। तो इतना वड्डे जानवर पत्ते रहते। बाकी सारा माहौल जो है तुम देख सकते हो। इन साइड ते मंझी भी मौजूद हैं, घाशा भी इनका मौजूद है। उम्मीद करना वीडियो तो ज़रूर पसंद आसी। वीडियो पसंद आने से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को भी सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में।